नमस्कार, मेरा नाम टेकराम चौरसी। आज मैं विजिट में इधर कल्याणपुर आया हुआ हूँ और गोविंद के साथ में मेरा इस एरिया में बहुत बड़ा दौरा है। इस एरिया में कुछ साथियों को इस सिस्टम के बारे में जानकारी देने के लिए आया हूँ और हमारे साथ में एक ऐसे बुजुर्ग व्यक्ति हैं, लगभग 55-60 के आसपास उम्र हुआ है। तो क्या बेनिफिट मिला गामा ओरिजिनल से उसके संबंध में, क्योंकि गामा ओरिजिनल ऐसा प्रोडक्ट है, बहुत सारे लोगों को खांसी के लिए, बहुत सारे लोगों को ब्लड प्रेशर के लिए, बहुत सारे लोगों को थायराइड के लिए हम लोग रिकमेंड करते हैं। तो गामा ओरिजिनल लगातार जयकरण जी के माध्यम से, गोविंद जी के माध्यम से, सगनू नाम है ना सर आपका, सगनू राम साहू, इनके माध्यम से इस एरिया में मैं कुछ लोगों को रिकमेंड किया हूँ और इसका जो बेनिफिट मिला है ये गामा ओरिजिनल है। इसके संबंध में मैं जानना चाहूँगा। इसको यही वाला टेबलेट खाए है ना? क्या नाम है आपका? प्यारेलाल साहू। गांव कल्याणपुर। अच्छा अच्छा। तो ये टेबलेट के बारे में किसने बताया था आपको? मैं पूछे वाला कि हाँ, जैसे तेजाथत रहे हाँ, तो दुकान में इसलिए दवाई मिल गई खांसी के पता लगा काबे हाँ, हाँ, हाँ। ला लेते रे खांसी में हकी आगे हम से तो अच्छा ला अच्छा लिए। अच्छा। तो ये लोग कैसे खायल बता रही से? ये सफेद लत संजय महीने हाँ। अब वो लोग काला है शाम के खाना खाए के बाद। अच्छा, खाना खा के वो बाद होला। हाँ। तो ये लोग खाली पेट में खा रहे हैं? खाली पेट में खाना खाए के बिरो। हाँ, खाना खाए के बैठे के समय है ना? तो हाँ ना, S5 बिलारी से। तो एखर खाए से अभी खांसी कैसे आप मन के है बंद हो गए है। बंद हो गई है। तो ये खांसी जिसे बंद हो गई है तो आप मन हाँ ये ला उपयोग करे हो। अभी ये वीडियो बना थे तो ये इसना खांसी जन भी साथी मन ला होही तो ये वीडियो देख करके उखर खांसी ठीक हो जाए, ऐसे आप मन के संदेश है का? जैसे कई जन ला अच्छा आप मन ला अच्छा बेनिफिट मिले। ठीक है बताए था समझ है। हाँ, पीछे पढ़ी ते खबर बतावे। हाँ, अब गली में खोजे नहीं जा सोला। हाँ, सही बात है रे, सही बात है, सही भाई बात है। जब तोरा दुख है हाँ, तो डॉक्टर कर जाता है। हाँ, तो कोनो भाई आके पूछत है कि देख तोर खांसी कैसे मारिस गए हाँ, तो रसल बता सक रस्तल बता सकते। अब वो पूछी नहीं तो खांसी मार के गांव में तो नहीं जा हाँ हाँ, नहीं जा, नहीं जा, नहीं जा, बात नहीं यही जा। है। हाँ हाँ हाँ। तो आओ जिसे कई जन साथी मन हाँ जिसे आप मन ला पूछी तो बताहू बोला है नहीं। और हमार उद्देश्य का है आप मन के जिसके स्वास्थ्य ठीक हुई उसने बहुत सारा अपन भाई मन के स्वास्थ्य ठीक होगा, ऐसे हमारा है नहीं। तो हमारे बीच में सब साथी मन बैठे हुए हैं और हमन हाँ आए हैं यही एरिया में, हमारे पास साथ में गोविंद जी बैठे हुए हैं। तो आप मन देख सकते हो और मोर मिशन एक आए हर घर गामा ओरिजिनल पहुँचाए मोर उद्देश्य है और ये मिशन में लगे हुए हैं। नमस्कार, जय आर